दोस्तों आज मैं बताऊंगा फिंगरप्रिंट कैसे लगाए रेडमी 4A में, रेडमी 5A में, कोई भी डिवाइस हो उसमें फिंगरप्रिंट कैसे लगाए। सबसे पहले अपना प्ले स्टोर ओपन कीजिए। इस पर लिखना है एप्स लॉक फिंगरप्रिंट। आ गया दोस्तों, इसको डाउनलोडिंग कर लेना है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, वहां से जाके डाउनलोडिंग कर लीजिए। अब इसको इस पर पूछ रहा है पासपोर्ट लगाना चाहते हैं कि पिन लगाना चाहते हैं, तो इस पर अपना पिन लगा लीजिए जो आपका मन करे। इस पर ईमेल आईडी कह रहा है, तो ईमेल आईडी नहीं डालना है हमको। इसको ऑन कर लेना है दोस्तों, अलाउ मांग रहा है। बैक आ जाना है, अपना जो पिन लगा है उसको खोल देना है, सेटिंग में जाना है। इस पर लिखा रहा है फिंगरप्रिंट लॉक। इस पर 2 बार टच करके दबना है दोस्तों। लग गया दोस्तों, बैक आ जाना है। सॉरी दोस्तों, गलत हो गया। जो जो एप्स लॉक में लगाना चाहते हैं, व्हाट्सअप सेटिंग जो भी स्क्रीन में लगाना चाहते हैं दब दीजिए। मैं सेटिंग में लगा ले हैं। अब सेटिंग ऑन कर रहे हैं, मांग रहा है फिंगरप्रिंट। 2 बार टच करके दबना है दोस्तों। खुल गया मेरा फिंगरप्रिंट। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना एंड शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। तब के लिए अगला वीडियो मिलते हैं दोस्तों।